अवंतिका एक ही दिन में प्रो हो गई है भाई। अच्छा गाड़ी देखो कहाँ पे खड़ी कर ली है, नदी में। चढ़ा दो। मजा आया भाई अवंतिका तो एक ही दिन में प्रो ड्राइवर बन गई है। क्या मस्त ऑफ रोडिंग कर रही है, वो डर नहीं रही है। स्टार्टिंग में थोड़ा डर रही थी। और ऐसा थ्रिलिंग था ना, कभी गाड़ी इधर हो जा रही पूरी, कभी उधर हो जा रही, तो मतलब ऐसा बेस्ट एक्सपीरियंस था ना ये, मजा आ गया। यहाँ पे धक धक हो रही थी कि पलटती है। और जब वहां से निकाली थी ना, मैं यूं टेढ़ी हो गई थी। अब गए